हाय फ्रेंड, मैं बाबा जान के साथ जा रही हूँ। मैं हैरा के घर, चलो देखते हैं उनके घर क्या निकलते हैं। हेलो फ्रेंड, मैं आई हूँ मैं हैरा के घर। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। ये क्या है? ये पिंकीज है आयरा। व्हाइट कलर की भी है, देखो ब्लैक भी है। अच्छी है। बाबा चलो, ये बहुत प्यारे मिट्टू हैं। प्यारे है मिट्टू। चलो मुर्गी, वो मुर्गी की वीडियो। इतना प्यारा, इसका नाम ये क्या है? ये बहुत प्यारा चिकन है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है गोल्डन बग। इसका नाम क्या है? इसके अंदर आयरा सारे पैरट्स हैं। देखिए इस मुर्गी के पास से बना रहा। क्या हुआ? इसका खाना खत्म हो गया। इसका खाना खत्म ही हो गया। तो इस रैबिट ने नैया की है। फ्रेंड बहुत मजा आ रहा है। आयरा मुझे भी आपके साथ बहुत मजा आया। थैंक यू मैं हैरा।